आपको भी सर्दियां शुरू होते ही सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है या फिर आपको बहुत ज़्यादा थकान होने लगती है, तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नेचुरल सोल्यूशन। ये है फॉरएवर का बी हनी, जिसको मैंने अपने एक कस्टमर को सजेस्ट किया था। तो चलिए जानते हैं ये प्रोडक्ट लेने के बाद उनको क्या रिजल्ट मिला। हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फॉरएवर बी हनी के कुछ बेनिफिट्स जो कि मुझे मिले हैं। इससे मैंने इसको यूज किया है और मुझे इसके अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं। जैसे कि मुझे अस्थमा है तो मुझे ये अस्थमा में गर्म पानी में हल्का गुनगुना पानी में लेने को सजेस्ट किया था, तो मैंने ठीक वैसा ही किया। तो जब से मैंने इसको यूज करना चालू किया है, मुझे एक तो एनर्जेटिक फील होता है और मुझे थकान बिल्कुल नहीं लगती है। और मेरा जो वेट बहुत ज़्यादा था तो वो भी कम हुआ है। वेट काफ़ी हद तक मेरा इससे कम हुआ है और मुझे अस्थमा में इसमें राहत मिली है। सांस में थोड़ी प्रॉब्लम कम हुई है। मैं ये नहीं कहूँगी कि पूरा ख़त्म हो गया, बट हाँ, मुझे इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। आप इसे ट्राई करके देखिए और बेनिफिट देखिए। अगर आप भी इन सभी समस्याओं से परेशान हैं तो स्क्रीन पर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट करके आप ये प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। मैं बिल्कुल आपको ओरिजिनल प्रोडक्ट प्रोवाइड कराऊंगी।